इस वीडियो में आपको कैसे अपने Vivo T4i 5G में आप इसमें लो साउंड क्वालिटी प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास ईयरबड है, देख पा रहे हो यहाँ पे ईयरबड है और इसमें ज़्यादा कम साउंड आ रहा है और एक में ज़्यादा साउंड आ रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा कि ज़्यादा और कम साउंड आ रहा है कि दोनों में इक्वल नहीं आ रहा है। कोई भी ईयरफोन या फिर ब्लूटूथ कनेक्टेड किया है उसमें इक्वल नहीं है, तो कैसे उस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। तो सेटिंग्स वाला एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको शॉर्टकट्स एंड एसेसिबिलिटी। तो शॉर्टकट्स एंड एसेसिबिलिटी पे क्लिक कीजिएगा। नीचे आने के बाद एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एसेसिबिलिटी, तो एसेसिबिलिटी पे क्लिक कीजिए। अब एसेसिबिलिटी पे जैसे ही क्लिक किया तो नीचे आने के बाद एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऑडियो एडजस्टमेंट। तो ऑडियो एडजस्टमेंट पे रहेगा तो आपको जो मोनो ऑडियो दिख रहा है ना, ये आपको इनेबल रहेगा। तो इनेबल रहेगा तो इसे डिसेबल कर दीजिएगा। चाहे तो या फिर प्रॉब्लम हो सकती है कि लेफ्ट में रहेगा या फिर राइट में जाकर हो जाएगा, तो दोनों को इक्वल बीच में रहने देना और इसे आपको डिसेबल रखना, तब जाकर वो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगा। तो इससे आप अपने ब्लूटूथ या फिर ईयरबड का लो साउंड प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। अच्छी लगी वीडियोस तो वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल पर जरूर कीजिएगा।